भीम ने टोकरी उठाई और दुकान के पास जाकर रख दी। टोकरी वाले ने भीम को 2 नारियल दिए, फिर उसको गाड़ी में रख देता है। फिर एक आदमी मसाले पीस रहा होता है, पर वो थक गया होता है। भीम उसकी मदद करता है और अपने हाथों से मसाले पीस देता है और वो आदमी भीम को पैसे देता है और भीम गाड़ी में रख देता है। ऐसे करते करते भीम बहुत लोगों की मदद करता है, उसको बहुत सारे तोहफे मिलते हैं। तभी अचानक उसने देखा कि बहुत सारी मुर्गियां भाग रही थी। वो देखकर भीम इनको पकड़ने के लिए आइडिया लगाता है। गेहूं के दाने हाथ में लेता है और सारी मुर्गी को खाने बुलाता है और उनको पकड़ लेता है।